मैं भारत को भारतीयता की मान्यताओं के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ। उसी काम में लगा हुआ हूँ। इन महान शब्दों को कहने वाले भाई स्वर्गीय श्री राजीव दीक्षित जी को यह चैनल सनातन भारत समर्पित है तथा उन्हीं से प्रेरित होकर इस चैनल की स्थापना की गई है। नमस्कारम, मैं हिमानी वशिष्ठ आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। हम बात करेंगे कि अगर किसी को हिचकी आ रही है तो उसे तुरंत कैसे रोका जाए, या लगातार बहुत हिचकियाँ आ रही हैं तो क्या प्रभावशाली उपाय किया जाए। इसके लिए बहुत प्रभावशाली उपाय है कि आप 4 इलायची लें और उनको लगभग 500 ग्राम पानी में उबालें, और जब पानी लगभग 200 ग्राम के करीब शेष रह जाए तो आप उसको उतार लीजिए, उसे छान लीजिए उस पानी को आप, और उस पानी को पीजिए तो हिचकी तुरंत प्रभावशाली रूप से बंद हो जाती हैं। लेकिन मेरे दिमाग में एक बात और आ रही थी कि जितनी देर में हम ये सब करेंगे, हम ये इलायची वाला करेंगे, उबालेंगे करेंगे, तब तक तो नेचुरली स्वतः ही लोगों की हिचकियाँ बंद हो जाती हैं। ऐसा आप मेरे बहुत सारे दर्शकगण भी सोच रहे होंगे। तो मैंने अपना एक पिछला वीडियो और बनाया था हिचकी को लेकर, जिसमें मैंने बताया था कि तुरंत कैसे रोकना है। तो एक और प्रभावशाली उपाय है उसके लिए, आप अपने दोनों कानों में ऐसे उंगलियां डाल सकते हैं, दबाएं अंदर, तो इससे कुछ विशेष तंत्रिकाओं पर दबाव पड़ता है। वो दबाव पड़ने से हिचकी तुरंत बंद हो जाती हैं। इसके अलावा एक और तरीका है जो एक्यूप्रेशर में आता है। अपनी कलाई है जो हाथ की, 2 उंगलियां आप लीजिए, 2 उंगली नीचे, जो बीच में जो एकदम पॉइंट आएगा उसको प्रेस करना है। हिचकी आने पे 2 उंगली नीचे, बीच में जो पॉइंट आएगा उसको प्रेस करना है जब हिचकी आ रही है, तो इससे भी तुरंत बंद हो जाती है। मैंने किया है बहुत बार, एक्यूप्रेशर वाला पॉइंट भी किया है, ये भी किया है। इलायची वाला मैंने नहीं किया है, पर आप ये सारे उपाय कर सकते हैं। आशा करती हूँ आप इससे लाभान्वित होंगे। तो आप मुझसे जुड़े रहें, और बहुत सारी प्रभावशाली रेमेडीज़ हैं मेरे चैनल पर, स्वदेशी तरीके हैं, आप उन्हें देखते रहें, जुड़े रहें। तब तक के लिए आपसे विदा लेना चाहूँगी। धन्यवाद।